हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? ठीक हो? ऐसा है दोस्तों, टोटल केयर के गीज़र हमारे पास 50 लीटर में, 25 लीटर में, 15 लीटर में, 3 लीटर में, हर साइज़ में उपलब्ध हैं। क्वालिटी भी ए ग्रेड मिलेगी आपको। सर्विस टोल फ्री नंबर पे मिलेगी। और पैकिंग आप देख रहे हैं कितनी प्यारी पैकिंग की है, डब्बे कितने प्यारे हैं। तो प्लीज़ किसी को भी हिमाचल, हरियाणा, पंजाब, जम्मू कश्मीर या ऑल ओवर इंडिया कहीं भी आपको टोटल केयर के गीज़र चाहिए हो तो प्लीज़ आप संपर्क कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं। थैंक यू, धन्यवाद। डिस्क्रिप्शन में नंबर हमारा है ही। शुक्रिया।